तेरे कवन कवन गुण कह कह गावन, तू साहिब गुणी निधन, तुमरी महिमा वर्ण न सकूं, तू ठाकुर पूज भगवान बेशुमार गुरु मेरे साथ संगत लवाव हाजरियां देव असीस गुरु फतेह करो जी दरबान। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। गुरु साहब सतगुरु धन गुरु ग्रंथ साहब की कृपा रहमत नदर बख्शिश का सदका आप जी हफ्तावारी दीवाना विच हाजरियां भरते हैं। जो आज दे विशेष दीवान सतगुरु गुरु नानक साहब जी की पंजवीं जोत अते सतगुरु गुरु नानक साहब जी की नौवीं जोत दो गुरु साहिबान जी का पिछले हफ्ते अते भगतां दे विचों भगत धन्ना जी का जो कि आगमन पुरब प्रकाश दिहाड़ा निकलिया। सतगुरु साहब श्री गुरु तेग बहादुर साहब जी का 400 साल प्रकाश दिवस बड़े अदब सत्कार सहित मनाया जा रहा है। जिथे जिथे भी गुरु नानक नाम लेवा बैठे ने जो कि साहब श्री गुरु गुरु नानक साहब के घर दिया बख्शिशा का आनंद माणते पे ने। इस स्थान पर भी 3 हफ्तों तो सतगुरु जी की पावन बाणी सहज पाठ के प्रवाह चल रहे सन। सहज पाठ साहब जी की संपूर्णता हुई उपरंत सजे दीवान विच पंथ प्रसिद्ध कीर्तनी भाई साहब भाई कमलजीत सिंह जी दे जथे पासों बड़े प्यार सत्कार सहित रस पिंदड़ी रसना तो आप जी ने गुरु के बचन कीर्तन राही श्रवण करके लाहे प्राप्त किए ने। बहुत घट जथे होंगे ने जिन्हों के साथी संपूर्ण रूप में होंगे ने, भाव पूरा साथ देने वाले। तबला वादक भाई साहब भाई सुच्चा सिंह किसी नाम के मुथाज नहीं, और बापू मलकीत सिंह जी कनेडा निवासी। लगभग 3 हफ्तों तो इस स्थान पर संतान को कीर्तन राही सरसार कर रहे हैं। सतगुरु गुरु नानक साहब जी दियां जदों वडियाइयां बख्शिशां वल वेखीए साहब सच्चे पातशाह धन गुरु अर्जन साहब जी ने बचन हुणे कीर्तन राही भी आप जी ने सरवण कीते ने, जो कि जैत श्री राग दे अंदर गुरु अर्जन साहब जी का उच्चारण किया होया शांत शब्द है। साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब के पावन 703-4 ते है। आप जी ने इस शब्द के पहले पदे का शब्द कीर्तन राही सरवण किया। दर्शन प्यासी दिन सरा चितमो अणदिन नीत खोल कपट गुर
ਬੇਲੀਆ ਨਾਨਕ ਹਰ ਸੰਗ ਨੀਤ। ਸੁਣ ਯਾਰ ਹਮਾਰੇ ਸੱਜਣ ਇੱਕ ਕਰੋ ਬੇਨਤੀਆਂ, ਤਿਸ ਮੋਹਣ ਦਾਦ ਪਿਆਰੇ ਹਉ ਫਿਰੋ ਖੁਜਤੀ। ਅਰਦਾਸ ਜੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਸੱਜੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਬਚਨਾਂ ਵੱਲ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਅੰਦਰ 2218 ਸ਼ਬਦ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਨੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੇ ਹੋਏ 116 ਸ਼ਬਦ ਨੇ। ਅਤੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਬਚਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹੀਏ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ, ਜੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ ਉਸ ਨੂੰ ਕੇਂਦਰਿਤ, ਉਹ ਇਹੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਤੇ ਦੀ ਅੰਸ਼ ਹਾਂ, ਕਰਤੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ, ਉਹਦੇ ਦੀਦਾਰੇ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਉਸ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾਉਣੀ ਹੈ। ਇਹੀ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਮਨੁੱਖਾ ਦੇਹੀ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਇਸ ਦੇਹੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿ ਕੇ ਅਸੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਜਿੱਥੇ ਸਰੀਰ ਕਰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਦਿਮਾਗੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸੋਚ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਸੋਚ ਵੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਇਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਨੁੱਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਅਸੀਂ। ਇਹ ਵੱਖਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਮਾਇਆ ਕੁਝ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਗੁਰਮੁਖ ਬਣ ਜਾਈਏ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਗੁਰਮੁਖ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਧਰਮੀ ਕਹਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਰਮੀ ਉਹ ਹੈ ਜਿਸਨੇ ਧਰਮ ਕਮਾਇਆ, ਜਿਸਨੇ ਜੀਵਨ ਦੀਆਂ ਉਚਾਈਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣਿਆ। ਅਤੇ ਇਹੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਫਲਸਫਾ ਹੈ, ਇਹੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਸਰੀਰਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਹਾਂ ਪ੍ਰਮਾਣ ਸਰੀਰਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤੇ, ਪ੍ਰਮਾਣ ਜਾਨਵਰਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤੇ, ਪ੍ਰਮਾਣ ਪਸ਼ੂ ਪੰਛੀਆਂ ਨੇ ਦਿੱਤੇ, ਪ੍ਰਮਾਣ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਨਿਰਜੀਵ ਪਈ ਹੋਈ ਵਸਤੂ ਦੇ ਦਿੱਤੇ। ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਮਾਣ ਦਿੱਤੇ ਬਨਸਪਤੀ ਦੇ ਦਿੱਤੇ, ਜੋ ਖੰਡ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਵਿੱਚ ਦਿਖ ਰਿਹਾ ਉਸ ਦੇ ਪ੍ਰਮਾਣ ਦਿੱਤੇ, ਅਤੇ ਪ੍ਰਮਾਣ ਦੇ ਕੇ ਸਿੱਧ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਜੋ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡੇ ਸੋਈ ਪਿੰਡੇ, ਜੋ ਖੋਜੈ ਸੋ ਪਾਵੇ। ਅਸੀਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲ ਕਿ ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਗਮਨ ਪੁਰਬ ਮਨਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਪੁਰਬ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਰਧਾ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਹਾਂ। ਪਰ ਹੁਣ ਗੱਲ ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ 40-50 ਸਾਲ ਦੇ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ, ਜੇ ਸਾਡੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਸੁਰਤੀ ਨਹੀਂ ਟਿਕੀ ਤਾਂ ਕਦੋਂ ਟਿਕੇਗੀ? ਪਰ ਵੇਖ ਲਈ ਅਸੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਇੰਨਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਅਸਥਾਨ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਇੰਨੀ ਵਾਰੀ ਭਾਂਡੇ ਮਾਂਜੇ, ਝਾੜੂ ਮਾਰਿਆ, ਪਰ ਜੇ ਅਜੇ ਵੀ ਮਨ ਨਹੀਂ ਟਿਕਿਆ ਤਾਂ ਗਲਤੀ ਕਿਹਦੀ ਹੈ? ਗਲਤੀ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੀ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਜੀ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਨਾ ਦੇਖਣ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਚਾਹ ਬਣਾਈ ਭਾਂਡੇ 'ਚ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰਲੇ ਪਾਸੇ ਚਾਹ ਪੱਤੀ ਲੱਗੀ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਸਾਫ ਕਰ ਲਿਆ, ਪਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸੇਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹੇਠੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕਾਲਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਕਦੇ ਮਾਂਜਿਆ ਸੀ? ਕਦੇ ਮਾਂਜਿਆ? ਦੇਖ ਲਈ ਜਾ ਕੇ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕਰ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ 10-15 ਜਣੇ 20 ਜਣੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅੰਦਰੋਂ ਤਾਂ ਸਾਫ ਕਰਤਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰੋਂ ਥੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਫ ਕਰਨਾ ਉਹ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਦੇਖੋਗੇ ਇੰਨਾ ਕਾਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਜੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਰਗੜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀ ਤਾਂ ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ ਸਾਫ ਕਰਨ, ਟਾਈਮ ਲੱਗਦਾ। ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਲਿਸ਼ਕਾ ਦਿਆਂਗੇ, ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲਿਸ਼ਕਾਵਾਂਗੇ। ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਲਿਸ਼ਕਾਉਣਾ? ਇਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਹੈ।
सतगुरु गुरु नानक साहब के घर की वड्याई है। एक बचन होर इतने आप जी ने साझा कर दिया, धन गुरु ग्रंथ साहब जी के अंदर मशहद आप जी ने पहला भी बचन साझे किए, फिर भी क्योंकि अज गुरु अर्जन साहब सच्चे पातशाही का आगमन पर्व भी मना रहे हैं, जो कि कल के दिन सी। सतगुरु गुरु अर्जन साहब सच्चे पातशाह के जीवन में पढ़ी तो गुरु ग्रंथ साहब जी के अंदर वारा के वधीक के दो शहर का जिक्र आता है। दो शहर का एक पुरातन समय का शहर और एक कह दिए जो कि गुरु नानक साहब सच्चे पातशाह के घर के होंगे गुरु नानक साहब जी ने कह दिए कि वसाया, जिदा नाम पहला रामदास चक, अज मौजूदा समय अमृतसर। अमृतसर कट्ठा कह देना ना, अमृत का सोमा, अमृत का सरोवर। गुरु ग्रंथ साहब जी के अंदर दो शहर का जिक्र है, एक है लाहौर दूजा है अमृतसर। ये वक्री गल है कि उस वेले ये अमृतसर कट्ठा नहीं है, अमृत का सोमा दिते है लफ्ज। हुण ये दो जगह कह दिए दो जीवन का इतने सामने जिक्र है। जे पढ़िए जाणीए गुरु अर्जन साहब के जीवन को, सतगुरु साहब श्री गुरु रामदास जी के तीन सपुत्र वड्डे बाबा महादेव जी, वाहिगुरु पृथ्वी चंद जी, दूजे बाबा महादेव जी, सब तो छोटे जिन्हों असी गुरु बनने तो बाद जो असी कहने धन श्री गुरु अर्जन देव जी, तीन साहबजादे तीन पुत्र। तो तिना विचों जो तिना का जीवन पढ़ीए, एक बाबा महादेव का जीवन छड़ दिए कि वह किसी विचारधारा वाले नहीं, मस्त सन, पर जदों पृथ्वी चंद ते अर्जुन देव जी का धन गुरु अर्जन साहब जी का जीवन पढ़ लीए तो ये दो शहर जिन्हों का जिक्र किया है ना, हूबहू वो जीवन इतने विखदा है। जदों लाहौर की गल की तो कह दिता लाहौर शहर जहर सवा पैर। लाहौर शहर मुगलों का शहर, जिथे के राजनीतिक बादशाहत सिंहासन है, पर राजनीतिक होंदिया होया जिसने के तख्त मालिक ने लुकाई का भला करना सी, पर भला छड़ गया सगों लुकाई नूं लुट्टण वाले पासे तुर पिया, लुट्टण वाले पासे तुर पिया। गुरु नानक साहब ने इस तरह बचन कहे ने, राजे शी मुकदम कुत्ते जाए जगाइण बैठे सुते। राजे शी तो भाई गुरदास जी ने फिर यहोजिया ने यह भी गल कह दी है कि जे जानवर वाली कुत्ते वाली सोच वाला बादशाह बन जाए सिंघासन ते बैठे, पर उदा काम है चटना, कुत्ता राज बहाली है फिर चक्की चट्टा। हुण ओ शहर जिथे के हर वेले जहर कह रही है, पर जे हुण पढ़ लईए गुरु रामदास जी दे वड्डे साहबजादे दा जीवन, तां उहदा जीवन भी जहर कह रही है। पृथ्वी चंद दा जीवन जिहड़ा है जहर नाल भरिया है, और वह जहर इसने जिहड़ी इहदे अंदर दी जहर है इसने अपने भतीजे हरगोबिंद साहब उत्ते तीन वारी कढ़न की कोशिश की है, तीन वारी जहर कैर इस जहर कैर दे नाल मारन की कोशिश की है। जहर का भरिया, जहर का भरिया। पर जे धन गुरु अर्जन साहब का जीवन पढ़ लीए तो साहब सच्चे पातशाह
धन गुरु अर्जन साहब जी कैसा जीवन है, कैसिया बख्शिशा, कैसी सुरती टिकी हुई है, कैसी उच्ची रूह है, जिस व्रति ये कहना पवेगा अमृत सार सिफती दा कारण। और जिन्या भी सिफतां कर दिए ते घट ने घट ने। कई बारी ना अपा कहने होंने जी वो दस्तार की बेर भी की दस्तार ला दी, तुहानू पता है सिख इतिहास में सब तो पहला दस्तार किहदी लत्थी ते किन्ने लाई पता है, पढ़े गोइंदवाल की धरती जिथे गुरु अर्जन साहब जी का आगमन है, जन्म है, जिस वेले जदों गुरु रामदास पातशाह जी पंच भूतक शरीर ते आ गए, उन्हां दे दशहरे वाले दिन भोग वाले दिन, क्योंकि जान तो पहला तख्त वह तख्त है कि लायक अर्जन देव जी प्रति शब्द कह गए सी, पर जिस वेले जदों समाप्ति हुई संपूर्णता तो बाद एक समाजिक रीत है, पिता के जान तो बाद वड्डे पुत्र नूं घर दी जिम्मेवारी दिती जांदी है, पर नाल दस्तार दिती जांदी है भी अज तो बाद जिम्मेवारी है समझना इस गल नूं। तां उस वेले दो दस्तारा, एक दस्तार बाबा बुढ़ा जी ने खड़े होके आख्या कि आ दस्तार जिहड़ी है समाजिक रीत पिता पुरखी ये वड्डे पुत्र महादेव जी नूं वाहिगुरू प्रति चंद जी को दिती जाती है, क्या एक तो बार घर के जिम्मेवार ने इन्हों जिम्मेवारियां ने। और जेड़ी गुरु नानक साहब जी घर की वड्याई है, जो धन गुरु रामदास जी जान लगे तख्त बह तख्त है कि लायक अर्जन देव जी को सिंघासन पर बिठा गए ने, जेड़ी संगतां नूं सच नाल जोड़न की जिम्मेवारी जेड़ी है वो अज इन्हां दी है, गुरु रूप ये ने, तो इसलिए जेड़ी धर्म की मर्यादा की जेड़ी दस्तार है वो अर्जन देव जी नूं दित्ती जांदी है। तो पहला पृथ्वी चंद दे सीर दे उत्ते दस्तार रखी, बन दित्ती, बना ली। जिस वेले वो दस्तार बाबा बुढ़ा जी ने अर्जन देव जी दे सीज उत्ते रखी है, पृथ्वी चंद वट खाधा उठिया, जोर दी हाथ मार के दस्तार ला दी। ये सिख इतिहास दे सब तो पहली घटना, पहली घटना। और गुरु अर्जन साहब सच्चे पातशाह जी सीज तो दस्तार लाउण वाला भी साहब जी का वड्डा भरा ही सी, कोई बाहरों नहीं सी। जो अज किसी की इज्जत उछाली जाती घर के उछालते ने, बाहर नहीं उछालते, घर के ही बदनाम करते हैं, घर के ही पेती होंगे ने, होर नहीं कोई होंगे। कहावत भी है घर का पेती लंका टाए, घर के ही जदों घर के ही करते जो इतों ही शुरुआत है, बस यही गल समझ लें, किसी ने लाई नहीं इतों शुरू हो गई। पर उस वेले धन गुरु अर्जन साहब सच्चे पातशाह का जीवन कैसा है, इन्ना कुछ होने के बावजूद सतगुरां के मस्तक के उत्ते एक वट भी नहीं पिया, गलत देखने वाली यह है। पर पृथ्वी चंद जदों उहदा जीवन पढ़ ली तो गुरु अर्जन साहब सतगुरु धन गुरु ग्रंथ साहब के जिहड़े वचन ने, साहब जी ने कह दिता मत है त्रिकुटी दृष्ट करूर बोले कौड़ा जे बाकी। इधरों धन गुरु अर्जन साहब का जीवन पढ़ लीए तो साहब सच्चे पातशाह जी दाता जी आप कहिंदे ने मीठे हर गुण गाओ जिंदू तू मीठे हर गुण गाओ, सच्चे सेती रतिया मिलिया निथावे थाओ। साहब जी ने तो फिके बोलन नूं होर साध के है, और सतगुरु जी धन गुरु अर्जन साहब जी ने गुरु साहब जी के 1200 2218 शब्द पढ़ लो, एक एक शब्द के अंदर जो गल है झिलकती है तो करते दी, और कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। कहते प्रेमी जन प्यार वाले रूह बैठिया पाठ करने
ਪੁਰਾਤਨ ਸਮੇਂ 'ਚ ਬੜਾ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਿੰਘ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਜਪ ਬਾਣੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਬਦ ਹਜ਼ਾਰੇ ਬਾਣੀ ਜਿਹੜੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਸ਼ਬਦ ਹਜ਼ਾਰੇ ਬਾਣੀ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖ ਕੇ ਕੁਝ ਸ਼ਬਦ ਇਕੱਤਰ ਕਰਕੇ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਪਰ ਸ਼ਬਦ ਹਜ਼ਾਰੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਸਿਰਲੇਖ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦਾ ਜੋ ਕਿ ਜਾਪ ਸੰਗਤ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਵੀ ਕਈ ਬ੍ਰਹਮੀ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਤੋ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਮਨ ਲੋ ਚਾਹੇ ਗੁਰਦਰਸ਼ਨ ਤਾਂ ਤੀਜਾ ਪਤਾ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਏ ਸੀ ਨਾ, ਇੱਕ ਘੜੀ ਨਾ ਮਿਲਤੇ ਤਾਂ ਕਲਯੁਗ ਹੋਤਾ ਹੁਣ ਕਦ ਮਿਲੀ ਹੈ। ਉਹ ਐਸੀ ਸੁਰਤੀ ਡਿੱਗੀ, ਐਸੀ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੁਰਤੀ ਡਿੱਗੀ, ਉਹ ਬਸ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਵੇਖ ਹੁਣ ਕਦ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਕਦ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਕਦ ਮਿਲੀ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵੀ ਕਦੇ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਿਆਂ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਕਦੋਂ ਮਿਲਾਂਗੇ, ਕਦੋਂ ਮਿਲਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮਿਲਾਪ ਹੋਇਆ ਸੀ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਤਖ਼ਤ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਹ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਬਚਨ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਚਿੱਠੀਆਂ, ਇਹ ਚਿੱਠੀਆਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਲਿਖੀਆਂ, ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਵੀ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਲਿਖੇ ਨੇ। ਇਹ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਤਖ਼ਤ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਨ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਕੋਈ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਨ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਹਾਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਅਵਸਥਾ ਸੀ, ਉਹ ਬਿਆਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੀ, ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਜਾਂ ਪੱਤਰ ਲਿਖਿਆ, ਪਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਉਦੋਂ ਬਣੇ ਜਦੋਂ ਤਖ਼ਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠੇ, ਬਲਾਦਮਨ ਹੋਏ। ਔਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਸਮਝ ਲੈਣਾ। ਸਾਡੇ ਨਾ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕੁਝ ਅਣਹੋਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਹੁਤ ਲਿਖੀਆਂ ਨੇ, ਉੱਥੋਂ ਸੁਚੇਤ ਹੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪ੍ਰਤੀ, ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਪ੍ਰਤੀ। ਸ਼ਾਇਦ ਆਪ ਜੀ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ, ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰਤੀ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰਤੀ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਕਹੀ ਗੁਰੂ ਡਰ ਗਿਆ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰਤੀ ਕਹੀ ਗੁਰੂ ਭੁੱਲ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਕੋ ਆਉਂਦੇ ਨਾ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਆ ਢੋਲਕੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬਹੁਤ ਛਿੜਕਣੇ ਖੜਕਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇੱਦਾਂ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਹਿ ਕੇ ਵੀ ਹਾਂ ਹਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੋਣੀ, ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਅਤੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਸਤਾਰਵੀਂ ਅਸ਼ਟਪਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਸਲੋਕ ਆਉਂਦਾ ਜੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤਾ, ਆਦਿ ਸੱਚ ਰਿਵਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ, ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਆ ਗਏ ਨਾ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜਦੋਂ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਨ ਕਰਦੇ ਪਏ ਸਨ, ਅਤੇ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਇੱਥੇ ਜਦੋਂ ਆਖਣ ਅਤੇ ਖਲੋ ਗਏ, ਭੁੱਲ ਗਏ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਨੇ ਕਿਹਾ। ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਦਾ ਜੇ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਪਾਲੋ ਸੱਤੇ ਬਲਵੰਡ ਦੀ ਵਾਰ, ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ, ਪੁੱਤਰੀ ਕੌਲ ਨਾ ਪਾਲਿਓ, ਦੇ ਪੀਰੋ ਕੰਨ ਮੁਰੱਟੀ ਹੈ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬੇਮੁਖ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਸ਼੍ਰੀ ਚੰਦ ਆਉਂਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ, ਅਤੇ ਉਹ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਬਾਣੀ ਅੱਗੋਂ ਇਹ ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ। ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਜੀ, ਕਦੇ ਬਹਿ ਕੇ ਸੋਚਿਆ ਵਿਚਾਰਿਆ ਕਰੋ, ਸਾਡੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨਾਲ, ਸਾਡੀ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਛੇੜਛਾੜ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਈ ਕੁਝ ਕਹਿ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਅੱਖਾਂ ਮੀਚ ਕੇ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ, ਸਟੱਡੀ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ, ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ, ਬਸ ਸੁਣ ਲਈ, ਆਪ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੇ। ਕੀ ਗੁਰੂ ਭੁੱਲ ਸਕਦਾ, ਗੁਰੂ ਭੁੱਲ ਸਕਦਾ? ਭੁੱਲਣ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਅਭੁੱਲ ਗੁਰੂ ਕਰਤਾਰ, ਅਭੁੱਲ ਕੌਣ ਹੈ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਰਾਹ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ, ਤੇ ਜਾਂ ਕਰਤਾ।
फिर हुण कहिंदा गुरु डर गया गुरु तेग बहादुर साहिब प्रति श्लोक ले गए नावें बल्ले श्लोकां च कहिंदे जिस वेले जदों बंधना च पए तो उस वेले दिल्ली तो चिट्ठी भेजी अपने साहबजादे जिन्हां नूं जान तो पहला सिंघासन ते विराजमान कर गए ने संगत नूं हुक्म कर गए ने कि दसवां नानक गोबिंद राय जी ने चिट्ठी लिखी बल छुट के हो बंधन परे कछु ना हो ते उपाय वैसे ने बंधन पै गए ने ये छुटते नहीं की कीता जावे कहते फिर गोबिंद राय जी ने कई जगह से ना ये शब्द गुरु गोबिंद सिंह जी का जो दूजा श्लोक है गुरु गोबिंद सिंह जी का करके लिखा गया उत्थे पाशी दसवीं लिख दिता कि उन्होंने लिखा पहला क्या बल होवा बंधन परे कछु ना हो तो उपाय कहने हुण बल होवा बंधन छुटे सब कुछ होत उपाय नानक सब कुछ तुमरे उन्हें ते गुरु नू डरिया दस दिता ते गोविंद राय हालांकि जिस वेले जदों गए ने उहदा आप पहला कह के गए ने कि जा रहे हैं गुरु अर्जन साहब जी भी जदों लाहौर नू जांदे ने तां उस वेले कह रहे हैं ठीकरा फोड़न चले हैं ते गुरु तेग बहादुर जी भी जदों आनंदपुर साहब तों तुरदे ने दिल्ली नू गुरु अर्जन साहब लाहौर नू गए ने दादा इधर नू ते पोता लाहौर नू वाहगुरु दादा लाहौर नू ते पोता दिल्ली नू ठीकर फोर दिल्ली ससेर प्रापुर किया बयान ऐसा गुरु ऐसा बख्शिशा वाला ऐसिया रहमत वाला ठीकर फोन तो पहला कह के गया चलने और उस वेले मात गुजरी जी नू कह गए सी जिम्मेवारियां ने ख्याल रखिया जी और जिस वेले जदों ना समय की गल करते ने जिस वेले जदों सीस गुरु तेग बहादुर साहब जी का पहुंचे तो उस वेले मात गुजरी जी ने जदों ये सीस अपनी झोली च पवाया तो उस वेले कह दिता सी तुसी अपनी जिम्मेवारी निभा गए हो हुण कृपा करिया जी मैनू इन्नी ताकत मिले कि मैं भी अपनी जिम्मेवारी निभा के जावा अपनी जिम्मेवारी निभा के जावा हुण जिहड़ी गुरु तेग बहादुर साहब प्रति ये गल भी डर गया गुरु डर गया देखो जिस तरह ये दोवें श्लोक ने ना पहला बंधन पैण की तो बंधन छुट्टन की गल है इस तरह ही गुरु नानक साहब जी का शब्द तनासरी राग का पहला ही है पहली पंक्ति कहती है जियो डरत है अपना कैस्यों करी पुकार नाली सवाल का जवाब है दुख विसारण सेविया सदा सदा दातार दुनिया के बंधन पे ने पर बंधन कट्टन वाला परिपूर्ण परमात्मा परमेश्वर जी वाहिगुरु जी है उस तो बिना दूजा कोई नहीं धन गुरु अर्जन साहब जी धन गुरु तेग बहादुर साहब जी जिस साहब का जीवन पढ़ीए तो सानू जिहड़ी गल कह रहे ने गुरु तेग बहादुर साहब जी की पावन बाणी पढ़ लो जिथों पहला आरंभता करते ने साहब जी छड़न की गल करते ने अखीला बचन जिहड़ा कुछ फड़न की गल करते ने आही गुरु ग्रंथ साहब जी का सार विस्तार है छड़ना की है साहब सच्चे पातशाह कहते ने साधो मन का मान त्याग छड़ दो इनू फड़ना की है राम नाम और मैं गए हो हिरदे च रमे हुए दा नाम वसा लो आही जीवन का तत् है यही जीवन का सार है गुरु साहब कृपा करन जिन्हें प्रेमी गुरु गोद बैठे हैं साहब जी ने धन गुरु गुरु अर्जन साहब गुरु तेग बहादुर साहब भगत धन्ना जी ने आगमन पुरब मना हो गुरु गोद बैठे हैं गुरु कृपा करे साड़ी सब की हाजिरी लग जाए सब के सिर उत्ते मेहर प्रयास रख दे नाम जी का झोली च पै जाए इसका सदका यह लोग सुखीए लोग सवेले नानक
ਹਰ ਪ੍ਰਵੇ ਆਪਣੇ ਦਿਨ ਦੇ ਵਸਤਾ ਬਣ ਜੇ ਹੋਈਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਗੁਰੂ ਫਤਿਹ ਕਰੋ ਜੀ ਪ੍ਰਮਾਣ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਆਓ ਭਾਈ ਕਮਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਜਥੇ ਤੋਂ ਸਵਾ 12 ਵਜੇ ਤੱਕ ਗੁਰੂ ਕੇ ਬਚਨ ਕੀਰਤਨ ਇਸ ਕਰਕੇ ਲਾਜ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੀਏ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ